आज मेरी पहली रात थी। जब हम दोनों पति पत्नी एक दूसरे के करीब आए तो मुझे ऐसा लगा जैसे हमें कोई देख रहा हो। मैंने अपने पति को बताया तो मेरे पति कहने लगे, तुम्हारा ये सब वहम है। दूसरे दिन जब मैं नहा धोकर आईने के सामने खड़ी हुई तो आईने के अंदर से मुझे कोई पुकार रहा था। मैं डर के मारे आईने से दूर हो गई। मेरा नाम श्रद्धा है और मैं और अमित हम दोनों एक ही ऑफिस में मिले थे। मुझे अमित बहुत ज़्यादा पसंद आने लग गया। अमित देखने में बहुत ही ज़्यादा स्मार्ट था। मैं भी देखने में ठीक ठाक थी। जब काम करते करते हमें 15 दिन गुजर गए तब मैंने अमित को जाकर प्रपोज किया कि मुझे तुमसे प्यार हो गया है और मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ। अमित ने मना कर दिया। मैंने अमित से पूछा, क्यों मना कर रहे हो? क्या तुम्हारी लाइफ में कोई दूसरी लड़की है? अमित ने उस टाइम तो कुछ नहीं कहा, लेकिन मेरे बार बार पूछने पर अमित ने अपने बीते हुए कल के बारे में बताया। अमित ने कहा, मैं एक लड़की से बहुत ज़्यादा प्यार करता था और मैंने उससे शादी भी कर ली। शादी करने के बाद हम दोनों बहुत ज़्यादा खुश थे। मेरी पत्नी का नाम पूजा था। पूजा अपना एक मनपसंद घर बनाना चाहती थी, इसलिए पूजा और मैंने एक ज़मीन देखा जो हमें बहुत पसंद आया। उस ज़मीन के आसपास शांत वातावरण था। दोनों ने मिलकर घर बनाने का ऑर्डर दे दिया। उस घर की देखरेख हम दोनों ही करते थे। वैसे घर का काम ज़्यादा बचा नहीं था। मुझे ऑफिस के काम से 15 दिन के लिए बेंगलुरु जाना पड़ रहा था। मैंने ये सब पूजा को बताया तो पूजा पहले तो थोड़ी नाराज़ हुई, फिर कहने लगी, चलो कोई बात नहीं, इस घर का काम ज़्यादा नहीं बचा है। मैं खुशी खुशी 15 दिन के लिए बेंगलुरु चला गया। बेंगलुरु का काम कंप्लीट करने के बाद मैं जब वहाँ से लौटा तो घर बिल्कुल तैयार हो गया था। पूजा बहुत खुश थी। हम लोगों ने घर के लिए एक पूजा रखा जिसमें सब ऑफिस वालों को बुलाया। पूजा बहुत अच्छे से हो गई। हम लोग उस घर में शिफ्ट भी हो गए। एक दिन मैं ऑफिस के लिए सुबह निकला और जब मैं शाम को आया तो पूजा घर पर नहीं थी। मैंने उसका फ़ोन ट्राई किया तो उसका फ़ोन स्विच ऑफ था। मैंने पूजा के सारे दोस्तों को फ़ोन किया कि शायद पूजा किसी दोस्त के यहाँ पर होगी, लेकिन पूजा मुझे कहीं पर भी नहीं मिली और ना ही उसके किसी रिश्तेदार के घर पर थी। मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गया। उसके बाद मैंने पुलिस में भी कंप्लेंट करा। उस बात को अभी 1 महीना हो गया, लेकिन अभी तक मेरी वाइफ कहीं पर भी नहीं मिली। अमित के ये सब बातें सुनकर मुझे बहुत हैरानी हो रही थी। मैंने अमित को कहा, शायद पूजा तुम्हारे साथ खुश नहीं थी इसलिए चली गई होगी, लेकिन अमित मानने को तैयार नहीं था। अमित ने कहा, ऐसा नहीं हो सकता है। पूजा मेरे साथ बहुत ज़्यादा खुश थी। मैं उसका इंतज़ार कर रहा हूँ कि कभी तो पूजा आएगी, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था कि पूजा अब कभी लौट कर नहीं आएगी। मैंने 2 दिन तक सोचा। उसके बाद मैंने अमित को कहा, अच्छा अमित, तुम मेरे से शादी कर लो। जब पूजा आ जाएगी तो मैं तुम दोनों के बीच से हट जाऊंगी, क्योंकि मैं तुम्हें बहुत प्यार करने लगी हूँ। कम से कम जब तक पूजा नहीं आ रही है तब तक तुम मेरे साथ तो रहोगे। पहले तो अमित नहीं मान रहा था, लेकिन मैंने किसी तरीके से अमित को मनाया और उसके बाद हम दोनों ने कोर्ट मैरिज कर ली, क्योंकि मेरे आगे पीछे कोई भी नहीं था और आज हमारी फर्स्ट नाइट थी। जब हम दोनों एक दूसरे के करीब आए तो ऐसा लग रहा था जैसे मुझे कोई देख रहा हो और उसे हम दोनों का करीब आना अच्छा नहीं लग रहा हो। मैंने अमित को ये बात बताई तो अमित कहने लगा, श्रद्धा, ये तुम्हारा वहम होगा। फिर मैंने भी सोचा कि अमित सही कह रहा है। इस घर में तो हम दोनों के अलावा कोई भी नहीं है।
फिर कैसे कोई देख सकता है। मैं अमित से शादी करके बहुत ही ज़्यादा खुश थी, क्योंकि जब मैंने पहली बार अमित को देखा था, मुझे अमित बहुत ज़्यादा पसंद आ गया था। मेरे दिल में बस यही चलता रहता था कि अमित को अपना बना लूं और किसी भी तरीके से अमित मेरा हो जाए। पहली रात हम दोनों की बहुत अच्छी रही। सुबह जब सूरज की किरणें मेरे फेस पर पड़ी तो मैं उठ गई। उठने के बाद देखा कि दूसरी तरफ अमित सोया हुआ है। चेहरा देखकर मुझे उसके ऊपर बहुत प्यार आ रहा था। मैं बिस्तर से उठ गई और नहाने चली गई। नहाने के बाद मैं कपड़े पहनकर आईने के सामने खड़ी हो गई और मेकअप करने लगी। मुझे ऐसा लगा जैसे कि मुझे कोई देख रहा है और अंदर से हल्की सी आवाज़ भी सुनाई दी। मैं डर के मारे आईने से दूर खड़ी हो गई और अमित को जाकर उठाने लगी। मुझे डरा हुआ देखकर अमित जल्दी से उठकर बैठ गया और मुझसे पूछने लगा, श्रद्धा क्या हो गया? तुम इतनी डरी हुई क्यों हो? मैं इतनी ज़्यादा डर गई थी कि मेरे गले से आवाज़ नहीं निकल रही थी। तो अमित जल्दी से एक गिलास पानी लेकर आया और मुझे पिलाने लगा। उसके बाद मुझे आराम से बैठाया और मुझसे प्यार से पूछने लगा कि श्रद्धा ऐसा क्या हो गया कि तुम इतना डर गई हो? ऐसी कौन सी बात हो गई है? तो मैंने डरते हुए बोला, मुझे ऐसा लगता है जैसे इस घर के अंदर और कोई भी है और जो हमें देख रहा है। आज तो मैंने उसकी हल्की सी आवाज़ भी सुनी। तो अमित हंसने लगा। अमित की हंसी सुनकर मुझे गुस्सा आ रहा था। मैंने कहा, तुम्हें मजाक लग रहा है? तो अमित ने कहा, इस घर में हम दोनों के अलावा कोई भी नहीं है जो हम लोगों को देखेगा। अमित ने मुझे प्यार से समझाया कि श्रद्धा इस घर में कोई भी नहीं है। अगर तुम्हें तसल्ली नहीं है तो तुम पूरे घर में देख सकती हो। एक काम करते हैं, हम दोनों मिलकर देखते हैं। उसके बाद अमित और मैं पूरे घर में छानबीन करने लगे। हम दोनों ने मिलकर एक एक कमरा अच्छे से देखा, लेकिन पूरे घर में हमें कोई भी नहीं मिला। मुझे बहुत हैरानी हो रही थी कि ऐसा कैसे हो सकता है। फिर मैंने सोचा, शायद हो सकता है इस घर के आसपास का वातावरण इतना शांत है, इस घर के आसपास कोई भी बोलता होगा, शायद वह आवाज़ें गूंजती होगी। अमित ने मुझे शांत किया और खुद ही चाय बनाने के लिए चला गया। हम दोनों के लिए चाय बनाकर लेकर आया और हम दोनों चाय पीने लगे। चाय पीने के बाद जैसे ही मैं नाश्ता बनाने के लिए जाने लगी, अमित ने बहुत ही प्यार से मेरा हाथ पकड़ा और अपनी तरफ खींच लिया और मेरे साथ प्यार करने लगा। मैंने अमित को रोका और कहा, अभी नाश्ता बनाने के लिए जाना है। अमित ने कहा, नाश्ता बाद में करेंगे, अभी थोड़ा प्यार कर लेते हैं, और हम एक दूसरे में खो गए। उसके बाद मेरे मन से सारा डर निकल गया। हम दोनों ने एक हफ्ता एक दूसरे के साथ बहुत एंजॉय किया। अब अमित ऑफिस ज्वाइन करने वाला था। मैंने भी कहा कि अब एक हफ्ता हो गया है, अब तुम ऑफिस जाना शुरू कर दो। मैंने अमित का नाश्ता बनाकर उसका टिफ़िन पैक कर दिया। उसके बाद अमित ऑफिस चला गया। अब मैं पूरे घर में अकेली थी। अमित के जाने के बाद मैं भी नहाने चली गई और कपड़े पहनकर जब मैं आईने के सामने खड़ी हुई तो फिर से मुझे आवाज़ें सुनाई दी। जैसे लग रहा था मुझे कोई पुकार रहा हो। मैंने इधर उधर देखा, घर से बाहर जाकर भी देखा, लेकिन कोई भी नहीं था। मैं फिर से उस आईने के सामने खड़ी हो गई। मुझे फिर से आवाज़ सुनाई देने लगी और मैंने अपना कान आईने की तरफ करके देखा तो मुझे अपना नाम सुनाई दे रहा था। आईने के अंदर से कोई बोल रहा था, श्रद्धा मुझे सुन रही हो? जैसे ही मैंने ये आवाज़ सुनी, मैं डर के मारे कांपने लगी।
और घर के बाहर चली गई और अपने आप को शांत करने लगी। मैंने सोचा, मैं एक पढ़ी लिखी, एक मल्टीनेशनल कंपनी में काम करने वाली लड़की हूँ। मैं ऐसे कैसे डर सकती हूँ? मुझे सच का पता लगाना ही पड़ेगा। आखिर उस आईने में ऐसा क्या है? उस आईने से मुझे मेरा ही नाम कैसे सुनाई देता है? मैंने अपने डर को काबू करके दोबारा से उस आईने के पास गई। वैसे तो मैं अंदर से बहुत ही ज़्यादा डर रही थी, लेकिन मुझे सच का भी पता लगाना था। उस आईने के सामने खड़े होकर मैंने कहा, तुम कौन हो और मुझे बार बार परेशान क्यों कर रही हो? आखिर मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? मेरी ये बात सुनकर उसकी आवाज़ और ज़्यादा तेज हो गई। वह मेरा नाम बार बार लिए जा रही थी। उसकी आवाज़ सुनकर ऐसा लग रहा था जैसे वह एक लड़की है। आईने के नीचे जो वाशबेसिन बना हुआ था, वाशबेसिन का नल जोर जोर से हिलने लगा। मैं डर के मारे और ज़्यादा कांपने लगी और मैं आईने से दूर जाकर खड़ी हो गई। मैंने जब उस आवाज़ को ध्यान से सुना तो वह औरत बोल रही थी, श्रद्धा, मुझे यहाँ से निकालो और मुझे बचा लो। मैंने अपने डर को काबू करके दोबारा से आईने के पास गई और मैंने बोला, मैं तुम्हें कैसे बचा सकती हूँ? तो नल जोर जोर से हिलने लगा। मैंने आईने के आसपास का पूरा एरिया देख लिया, लेकिन मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। लेकिन मैं इतना तो समझ गई थी कि इस आईने के अंदर कोई है। मैंने वाशबेसिन के नल को हिलाकर देख लिया। नल को हिलाने से कुछ नहीं हो रहा था। उसके बाद मैंने शीशे पर अपना हाथ रखा और शीशे के चारों तरफ देखने लगी। जब मैंने शीशे के ऊपर हाथ रखा तो शीशा थोड़ा हिलने लगा। मुझे ऐसा लगा जैसे शायद ये शीशा पूरा घूम जाएगा। जब मैंने दोनों हाथ शीशे के ऊपर रखा और शीशे को पूरा घुमा दिया तो जोर से एक आवाज़ हुई, जिससे मैं डर के मारे शीशे से दूर जाकर खड़ी हो गई। मैंने देखा शीशा और वाशबेसिन दोनों अंदर घूम गया और वहाँ एक दरवाज़ा बन गया, जिस पर एक कुंडी भी बनी हुई थी। मैं दरवाजे के नज़दीक आई और उस कुंडी को घुमाकर दरवाजे को खोला तो मैंने जो वहाँ देखा, मेरा तो सर ही चकरा गया। वहाँ एक लड़की गिरी पड़ी थी। मैंने जल्दी से जाकर उसको उठाया और बिस्तर में लेटा दिया। उस लड़की को देखकर मेरे दिमाग में हज़ारों सवाल चलने लगे, लेकिन इन हज़ारों सवाल के मेरे पास जवाब देने वाला कोई भी नहीं था, क्योंकि वह लड़की अधमरी सी हो रखी थी। वह लड़की मुझे कहने लगी कि मुझे खाना चाहिए। मैं जल्दी से जाकर खाना लेकर आई तो वह लड़की उस खाने पर टूट पड़ी। उस लड़की की हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी। मैंने जल्दी से फ़ोन करके डॉक्टर को बुला लिया। डॉक्टर ने आकर उस लड़की को इंजेक्शन दिया और ग्लूकोज भी चढ़ा दिया। जब उस लड़की की कंडीशन थोड़ी ठीक होने लगी, तब मैंने उससे पूछा कि तुम कौन हो? उस लड़की ने जो कहा, उसको सुनने के बाद तो मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई। मेरे सर पर आसमान टूट पड़ा।